ए यू कौन खांसी है रे तोर हैं कि हिया जुटका ताले हुआ गायब हो गया रे। जब तक कस्टमर नहीं आवत है ना अच्छा तब तक तू हुआ बनाई दियो ठीक है और हम बनाई दी तुम्हार। समझ गया। ठीक ठीक हाँ। खराब ना करे वहाँ। अरे खराब कैसे हो यार। अब रह दो अब दो एक दूसरे को बनाओ बंद करो कस्टमर आए तुम जादू उनके वाला काटो। आओ भैया आओ बैठो। अरे बैठो यार कहाँ सेट करावे है फ्यूचर। अरे यार कहा मतलब है यार कहाँ बनवाई हो। प्रधान कॉलोनी धीन है घर बनवा बैठा है। अरे यार तो यहाँ का रोमा लोचे आए हो तुम हैं? यहाँ रोमा लोचे आए हो यार दुकान पर यहाँ पर। अरे दाढ़ी बनाओ यार। अरे तो इनमें कहो दाढ़ी बनावे की है बात तो सही है। का बनवाई हो फ्यूचर सेट है फर्जी वाली बात तुम बतावत हो। ऐसे ऐसे कस्टमर अगर आए जाए 10 ठौरे तो हम कर तो साला वैसे दिन बीत जाई है। अच्छा हमको सिखा रिया है। अभी बदत है भाई अभी बदत है। मैं नहीं बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। का लगाई दियो बड़ा महकत है। अरे यार हमारे दुकान की स्पेशलिटी है भैया यू। अच्छा हमको सिखा रिया है। ए यू कौन खांसी है रे तोर हैं कि हिया जुटका ताले हुआ गायब हो गया रे। अरे खांस भाई तो कर रहे हैं का करे हम। अरे खांसे ना हो खांसी के चक्कर में कहो हम ये मां को मुड़कला का आई गयो तब तो मैं तुम हमरे तो लेने देने पड़ जाती। अरे आओ आओ यार अब शाम से बैठे रहो यार काट लेते हो यार तुम्हें ना हो 3-4 ठो तो उधरों बैठे हैं अभी तक कोई नहीं रहा तब नहीं आ पाए रहो। भैया न डाहो यार बना लेते हो यार तुम ये से उठ के हुआ से उठ के हुआ ये से उठ के हुआ। अरे यार कौन लोग अरे मिस्टर इंडिया के घड़ी हो क्यों बांध दिया कहा तो तुरंत गायब हो जाते हो यार। बनाओ दाढ़ी बनाओ। अरे यार बना लेते हो भैया यार। अरे खांसी तो आओ तुम का करी खांसी अरे तो खांसी मतलब खांसी आओ कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आप लोग भी हमारी वीडियो को देखकर ढेर सारा इनाम जीत सकते हैं और हमारी वीडियो में आने का मौका भी मिल सकता है। और करना क्या है आपको हमारे YouTube चैनल पे जाइए JS फिल्म हाउस के नाम से हमारा चैनल है वहाँ पे जाइए आप छोटा सा कमेंट करिए और हमारे वीडियो में एक छोटा सा बारकोड कहीं लगा हुआ है आप हमारी वीडियो को वीडियो चला के देखिए उसमें आप बारकोड जहाँ पे उसका स्क्रीनशॉट करिए और उस स्क्रीनशॉट को हमारे नंबर पे व्हाट्सएप करिए। और हमारा नंबर है 7388286683। अगर ये वीडियो हमारा अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो उसी का स्क्रीनशॉट लेके हमारे नंबर पे भेजिए। अगर अदरवाइज अगर कहीं और देख रहे हैं तो वहाँ पे आप हमारे चैनल पे जाइए यूट्यूब पे आपको नाम पता ही है JS फिल्म हाउस के नाम से चैनल है तो आप जाइए वीडियो देखिए और वीडियो में कहीं एक छोटा सा एक बारकोड लगा उसका स्क्रीनशॉट करके हमारे व्हाट्सएप करिए आपका इनाम उसी नंबर पे यानी आप वहाँ पे नंबर बताइएगा वहाँ पे आप नंबर बहुत ढेर सारा इनाम जीत एक बार सकते फिर हैं। बोले दे रहे हैं 7388286683। नहीं तुम गायब हो जाते हिया से उनके तुम नचनिया तरह नाचत हो सिर्फ हिया से हुआ सही है। चलो बनाओ दाढ़ी। अरे यार कंट्रोल। अरे यार हमार सीट है भैया यार तुम क्या करो तो यार साथ से बैठो यार। ए भैया साथ से बैठ जा रे बैठ जा बैठ जा। अरे यार ए भैया आराम से बैठ जाओ यार। हाँ भैया आप बनाए तो दाढ़ी। तो साथ से बैठे रहो तो है तनी जल्दी देर बैठे रहो। इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। शाम से बैठ जा रे इधर बैठ जा भैया यार तनी बना ले दे तुम काहे हमका डाहे हैं ना बनवावे को सीधे चीज चले जाओ। भैया दाढ़ी बनाओ। बनावे के दाढ़ी अरे तो दाढ़ी बनाओ साल से बैठ गया तनी खांसी अगर ना खसी हो तो महीना चाहिए हो तनी देर ना खासो न खसबाए यही मैं कहूँ लगाई तो कहूँ ब्लेड सिलेट इधर उधर कहूँ लाग जाए और बच्ची तुरंत कंप्लेन करवा दो हमका तो लगवा दो थाने में ये न खसबाए दाढ़ी बना दो भैया जल्दी देर होता है। तुम न बनाइयो हम इन बनाए लिए थे तुम तो इधर उधर भागत हो। अरे खराब है भागत हो तो भागत है हम नहीं भागे तो भगावत है हम भागी थे। नीचे वाला बनाए थे अब हम चले जल्दी दाढ़ी ना
जल्दी बनाए दो भैया। खांसा न देव, खांसा न देव तुमका खांसा न तुम्हारा बनी दाढ़ी दाढ़ी तो बन के रही है। वाह, जा बन गई तोर दाढ़ी। बन गए, हरामियों से हरामी बना करी हो तुम्हें। बन गए भैया। बन गए, खोल दो भैया का। इधर आओ। अरे डाह लियो, दोबारा हमरे दुकान पकड़ दिखाई पड़ गयो तो ठीक न हुई, पहले बताए दी थे। हाँ पैसा लाओ, पैसा लाओ, पैसा। कई रुपया भाई? 40। 40। ले गायब गबक। अरे यार कहाँ गवा है, दोबारा अगर आएंगे तो ठीक न होई। हाँ आ जाओ साले, आ जाओ। हाँ हम यहाँ बैठे हैं ना, आ जाओ तुम। जो मैं हो तो मैं निपट लो। अजय तुम मुझे इसी माधव मिला कर जाए कि गिरियो हम तहीन कहूँ। अभी तुम जान तो ना आए हो हमका। ए भैया, हाँ ए भैया, चलो ए बार काट बे। तो आराम से बोल लियो यार। हाँ हाँ बार कटवाई तो बे, जो जो समझ में आवे तो कर लो, ठीक है। वो हम लेकर अबे कहाँ बे नट्टी काहे का सकता है। अरे यार नट्टी का तो बांधे तो बाबा के लिए बाहर तुम्हारे इतना भर जाइए यार। हेलो, अरे वो सारे बीच खोपड़ा है सारू। ए भैया, ए हाँ सुन बे, डराइट ना है तो का बे, जहाँ मर्जी हो तहाँ मिल ले। डराइट ना है तो का दिया था लेने। जाओ, हमसे वहाँ निपट गया। जा बता, पहले बतवाए बाहर कटाओ जाके। जाओ, मूड खराब है, शीशम लड़ा मारो। अरे तो बढ़िया कटवा लो यार, तुम बत कहीं काटो, फोन में हो बत कहीं हमको बताओ तो। हाँ चलो काटो। अरे यार झगड़ा होगा यार, तुम संगत में आया, तुम काटो। हाँ तो हम कही थे, हम तुम काहे गए हमारी जमीन में है, काहे तुम अपन टराली निकाल ली हो। हमसे पूछे चाहिए ना तुमका हमसे पूछे चाहिए ट्राली निकाले। मतलब तुम दबंगाई करियो, बगैर पूछे चढ़ा दी हो। अरे यार हम जौन लात मारी अब फिर, अब तुमका एक किनारे देखे रहे इधर, तुम अभी जानते ना हो। हाँ हाँ अरे कुछ खरीद ना है, फुहारा इमारत है, कुछ खरीद ना है। तो मेरी ऐसे करो। चलो ठीक है, कह लियो, कोई बात नहीं, अपने मन के कह लियो। हमारो जब टाइम मिली हमहू कह लेबे, हम ट्रक चढ़ा देबे। तुम आजू चढ़ा दियो तो हम ट्रक चढ़ा लेबे। हमका आदे यार तुम का कहले है बे हमार, हाँ का कहले बता। हाँ तो हमारा जब टाइम आई ना तो ट्रक चढ़ेबे, ट्रक। तुम अभी हमका जानते तो हो नहीं, हमरे बारे में जाके पूछ लियो। हाँ चौराहा जो मछली दुकान लागत हमें लगवाई थे। हाँ हाँ गाड़ी दे, गाड़ी तुम अगर गाड़ी हमका दिहोगे जो है तो मुझे ऐसी तैसी हमको गाड़ी देख जानी थे, हम हर मेर के दौड़े जानी थे। हाँ हाँ चलो, हाँ तो ठीक है। सुनो पहले हमारा बात सुनो, पहले प्यार से सुन लो भैया। अगर जो लफड़े अगर करेगा तो लफड़े कह लियो। हाँ हर मेल के हम तैयार है, हर मेल के चाहे जिम्मे तैयार कर लो। हाँ तुम्हारे यहाँ लाठी है तो का हमारे यहाँ लाठी ना है का? हाँ हमारे यहाँ लाठी ना है। हाँ तुम कैसे कह दी हो कि लाठी ना है हो, कैसे कह दी हो? लाठी सुनो, जय भाई है तय लाठी है, समझ लो। हाँ तुम निपट जाओ। आओ चलो, सुनो एक काम करो ना, तो तुम चले आओ यहाँ। हाँ इधर यहाँ बैठे ना, लिखे बैठे ना, वो आ जाओ। हाँ तुम, हाँ तुम यार मैं हाँ निपट कर दिया निपट। ए भैया जल्दी निपट बोले, निपट जल्दी आके। अरे यार इधर कटवा लो यार। ए भैया, ए कहाँ है? अरे दरिया बनवा लो यार, काहे हमका इधर तो उधर बहावत, उधर से उधर बहावत यार। अरे भैया झगड़ा होगा।